दोस्तों, क्या आपको पता है कि ताजमहल के ऊपर से हवाई जहाज क्यों नहीं उड़ते? क्या ये कभी सोचा है? अगर नहीं सोचा है तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ताजमहल के 7.4 किलोमीटर के सभी प्रकार के हवाई जहाज की उड़ान पर भारत सरकार ने रोक लगाई हुई है। यानी ताजमहल का 7.4 किलोमीटर का एरिया नो फ्लाई जोन में आता है। इसका कारण समझने से पहले आपको ये जानना जरूरी है कि नो फ्लाई जोन कहते किसको है। किसी भी देश का एक ऐसा क्षेत्र जहाँ किसी भी प्रकार के हवाई जहाज को उड़ने की अनुमति ना हो, उसे हम नो फ्लाई जोन यानी कि एयर एक्सक्लूजन जोन कहते हैं। इसी सुरक्षा दृष्टि को देखते हुए भारत की स्मृति धरोहर को नो फ्लाई जोन के अंतर्गत भारत सरकार ने 2006 में कानून के अंतर्गत रखा है। ऐसे ही नॉलेजेबल फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब